घना कोहरा छाया हुआ था। पहाड़ों से उतरती बर्फीली हवा सीटी की तरह बज रही थी। जंगल के ऊंचे पेड़ तेज झोंकों में झूम रहे थे। उसी वक्त चट्टान की दरार में बने एक पुराने घोंसले से एक अजीब सा अंडा फिसलकर नीचे गिर पड़ा। अंडा पत्थरों से टकराता हुआ सड़क तक आ पहुंचा और चलते हुए ट्रक के पिछले हिस्से से जा टकराया। ट्रक में बैठे मजदूरों की नजर उस अंडे पर पड़ी। किसी ने हंसते हुए कहा, किसका नाश्ता गिर गया, और गुस्से में उस अंडे को उठाकर बर्फ से ढकी ढलान की ओर उछाल दिया। अंडा लुढ़कता हुआ ठंडी बर्फ में जा गिरा। हवा और बर्फ की मार से वह वहीं जम गया। रात गहरी होती गई। चांदनी में बर्फ चमक रही थी और अंडा पूरी तरह ठंड में जकड़ चुका था। ऐसा लग रहा था मानो अब उसमें कोई जान नहीं बची होगी। सुबह होते ही सूरज की हल्की किरणें बर्फ पर पड़ीं। धीरे धीरे बर्फ पिघलने लगी। उसी समय पास के जंगल में दाना चुगती एक छोटी सी बतख की नजर उस अंडे पर पड़ी। वह चौंक गई। अंडा आम अंडों से बड़ा और अलग रंग का था, फिर भी उसके दिल में अजीब सी ममता जाग उठी। बतख धीरे धीरे उस अंडे के पास आई। ठंडी हवा में वह कांप रही थी। उसने अपनी चोंच से अंडे को धकेला और बहुत मेहनत से उसे अपने घोंसले तक ले गई। घोंसले में पहुंचते ही उसने अंडे को अपने पंखों से ढक लिया। वह दिन रात उसकी रखवाली करने लगी। बारिश हो या ठंडी हवा, वह अंडे को छोड़कर कहीं नहीं गई। समय बीतता गया। जंगल में मौसम बदलने लगे। बतख के अपने बच्चे भी थे, लेकिन वह उस अंडे को भी उतना ही प्यार देती थी। एक दिन अंडे में हल्की सी दरार पड़ी। बतख की आंखों में खुशी आ गई। थोड़ी देर बाद अंडा टूट गया और उसमें से एक छोटा सा हरे रंग का अजीब जीव बाहर निकला। वह डायनासोर का बच्चा था। बतख को कुछ समझ नहीं आया, लेकिन उसने उसे भी अपने बच्चे की तरह अपनाया। वह उसे खाना ढूंढना सिखाती, पास ही सुलाती और हर खतरे से बचाती। डायनासोर का बच्चा भी उसे मां समझकर उसके पीछे पीछे घूमता। एक दिन जंगल अचानक कांप उठा। जमीन हिलने लगी। पेड़ों के पीछे से एक विशाल मां डायनासोर प्रकट हुई। उसकी आंखों में बेचैनी और तलाश थी। जैसे ही उसकी नजर बच्चे पर पड़ी, वह दौड़ती हुई आई। डायनासोर का बच्चा अपनी असली मां को पहचान गया और उसकी ओर भागा। मां डायनासोर ने प्यार से उसे अपने पास लिया और जंगल की गहराई में ले गई। घोंसले में बतख अकेली रह गई। उसकी आंखों से आंसू टपकने लगे। उसने आकाश की ओर देखा और मन ही मन कहा, जा बेटा, जहां भी रहो खुश रहो। ठंड